बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं पुणी आसुची नुआ अपडेट। बंगोपसागर में सृष्टिला लघुचाप क्षेत्र एसबू जिला को अति प्रबल प्रबल वर्षा सतर्क सूचना जारी कला पानीपाग विभाग। आसंता 5 दिन पर्यंत राज्य में तुहाकु तुहा वर्षा। हेलो फ्रेंड्स मु सत्य आपण देखुचंती नरसिम्हा क्रिएशंस पेज। तेबे याकु नै कोन रहिछि डिटेल्स इन्फॉर्मेशन आज वीडियो रे आपण माने जानि परिबे। तेबे आपण माने जानिबा पई वीडियो को शेष पर्यंत देखंतु। ता पूर्वरु वीडियो गोटे लाइक करंतु। जदि पारुचंती आपनकर संग साथी मान को वीडियो को शेयर करनियतु। जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुचंती पूर्वरु केबे भी हमर ए चैनल को सब्सक्राइब करनाती। तबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुवा बेल आइकन को बज रखतांतु। तबे पश्चिम केंद्रीय बंगोपसागर रे घूर्णिबलय फल सृष्टि होइछि एक लघुचाप क्षेत्र। आसंता 48 घंटा मध्य उत्तर आंध्र प्रदेश दक्षिण ओडिशा उपकूलवर्ती पश्चिमबंग सागर में एवं उत्तर पश्चिम बंगोपसागर में यह अधिक घनीभूत होवार संभव रही। यार प्रभाव में आज मालकानगिरी कोरापुट नवरंगपुर रायगड़ा कलाहांडी कंधमाल गजपति गंजाम खोर्धारे प्रबल अति प्रबल वर्षा संभव रही। तेणु यह सब जिलागुड़िक येलो वार्निंग जारी कर तेज आसंता काली सकाल ठारू कोरापुट कंधमाल गजपति एवं गंजाम रे अति प्रबल वर्षा हेब। तेज यह सब जिला को येलो वार्निंग जारी कर व्यतीत केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर कटक खोर्धा पुरी नयगढ़ कलाहांडी नवरंगपुर रायगड़ा एवं मालकानगिरी जिले में अति प्रबल वर्षा हेब। एने सतर्क सूचना जारी करछि भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र। तेबे सेहीपरि 11 तारिख दिन मालकानगिरी कोरापुट नवरंगपुर रायगड़ा कलाहांडी कंधमाल गजपति गंजाम खोर्धा नयगढ़ एवं पुरी जिलागुड़िक प्रबल अति प्रबल वर्षा हेब। एही सब जिला को ऑरेंज वार्निंग जारी कर यार प्रभाव में दुर्बल पहाड़िया अंचल में भूस्खलन हो पारे तथा तलिया अंचल अस्थायी भाव में जलमग्न होबार संभव रही। सहरांचल में ट्रैफिक समस्या होगा सह कच्चा घर गुड़िक किसी क्षति हो पारे बोली चेतावनी दि जाइए। सेहीपरि बड़ बड़ गछ उपुड़ी जाइपारे। सेहीपरि 12 तारिख 13 तारिख में संबलपुर बरगढ़ सोनपुर बलांगीर बौद्ध अनुगुल ढेंकानाल देवगढ़ झारसुगुड़ा एवं कटक रे प्रबल अति प्रबल वर्षा होबार संभव रही। एसबू जिलागुड़ी को ऑरेंज वार्निंग जारी कर लघुचाप कारण पवन वेग 55 ରୁ 70 किलोमीटर छुई पारे। किछि समय पवन झटका 70 ରୁ 80 डेई पारे। तेबे आसंता 12 एवं 13 तारिख पर्यंत मत्स्यजीवी मान को समुद्र को न जावाई परामर्श दि जाइए। आज 13 तारिख पर्यंत राज्यर विभिन्न जिला विशेषकर गजपति गंजाम रायगड़ा कोरापुट कंधमाल कटक कलाहांडी एवं नवरंगपुर रे प्रबल अति प्रबल वर्षा वर्ष पुरी खोर्धा नयगढ़ आदि जिले में प्रबल वर्षा नहीं पूर्वानुमान कर अति प्रबल वर्षा प्रभाव में उक्त जिलागुड़िक पहाड़ धसवा सह तलिया अंचल में पानी जमीवा कच्चा रास्ता और घर भांगिया परी समस्या उपजी पारे। बड़ बड़ गछ उपुड़ी पारे। वर्षा जल निष्कासन व्यवस्था करने को जिलापाल मान को परामर्श दि जाइए। सतर्क रुहतु एवं सावधान रुहतु। तेबे आज राति बढ़िबो वर्षार परिमाण। तेबे एथले वर्तमान पानीपागर ताजा लेटेस्ट अपडेट रिपोर्ट आगो को नुआ रिपोर्ट पाई आम चैनल सहित जोड़ी रहंतु। तो फ्रेंड्स पुणी देखाबो आउ एक नुआ वीडियो रे। से पर्यंत मु रहिली जय जगन्नाथ।